हाय एवरीवन, अरविंद मैथ्स क्लास में आपका स्वागत है। मैं आज आपके लिए लाया हूँ नंबर सिस्टम का कुछ ऐसे क्वेश्चन। इसको हम शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से सिर्फ 2 सेकंड में सॉल्व करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, किसी संख्या को 119 से भाग देने पर शेष 19 रहता है। यदि उसी संख्या को 17 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा, यानी कि रिमाइंडर क्या बचेगा। मैं आपको सिर्फ 1 सेकेंड में सिर्फ माइंड में क्लिक करना है, इसका आंसर ये होगा। सिर्फ बताता हूँ इसका शॉर्ट ट्रिक क्या होगी इसकी सॉल्यूशन। अब ऐसे क्वेश्चन दे रखा है आपके सामने, किसी संख्या को 19 से भाग देने पर क्या क्या शेष बचेगा। तो मैं इसका शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा। शॉर्ट ट्रिक, इसकी ट्रिक है क्या, आपको क्या करना है। जैसे 119 में भाग देने पर 19 शेष रहता है, शेष 19 रहता है। यदि इस संख्या को 17 से भाग देने पर क्या शेष रहेगा, तो आपको क्या करना है कि ये शेष दे रखा है, इस शेष में ये शेष दे रखा है, पूछ रहा है 17 से भाग देने में क्या शेष रहेगा, यानी 19 में 17 से भाग दे देंगे तो 17 से भाग दो, 17 से 19 में भाग देंगे तो कितना शेष बचेगा 17, और ये बच गया 2 शेष। ये आपका हो गया आंसर, ऑप्शन नंबर 2। आया समझ में कि संख्या को 119 यानी कि ये 19 शेष रहता है। यदि इस संख्या से 17 से भाग देने पर क्या शेष रहेगा, यानी 19 शेष ये लिखा है ना, 19 में 17 से भाग दे दो, यानी शेष 19, पहले क्या था 19, फिर क्या 17 से भाग देने में कितना शेष बचेगा, 17 से 19 में भाग दे दो, कितना बचेगा शेष। इसका आंसर 17 में भाग दे दो कितना आएगा 2 शेष, यहाँ आएगा 2 शेष। आया समझ में, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मैं आपके लिए 5 क्वेश्चन लेके आया हूँ सेम एक ही पैटर्न पे, समझ जाओ। पहले कह रहा है 19 शेष रहता है, फिर कह रहा है 17 से भाग देना कितना शेष रहेगा, यानी 19 में 17 से भाग दे दो, वही आपका आंसर होगा। 17 में 17 का भाग दिया 19 में, 2 शेष बचा, यह आपका आंसर हो गया। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। अब ये सेकंड क्वेश्चन है, किसी संख्या को 5 से भाग दिया जाता है तो शेष 3 रहता है। यदि उसी संख्या के वर्ग को, मैंने बोला था पहले फर्स्ट क्वेश्चन कराया था मैंने, तो शेष 3 शेष रहता है। उसी संख्या के वर्ग को 5 से भाग दिया जाता है तो शेष क्या रहेगा। तो क्या कह रहा है, ये कह रहा है 3 शेष रहता है, ठीक कह रहा है उसी संख्या में 5 से भाग दिया जाता है। तो इसी का कह रहा है यदि उसी संख्या के वर्ग, यानी कि 3 का वर्ग कितना हो गया 3 का वर्ग, और फिर कह रहा है 5 से, यानी 5 से भाग दिया, 9 में 5 से भाग दिया, कितना शेष बचेगा 4 शेष बचेगा। 9 में 5 से भाग दिया जाता है तो कितना शेष बचेगा 4, ये आपका आंसर होगा। वो कह रहा है ना यहाँ पे उसी संख्या के वर्ग में, उसी संख्या के वर्ग में, यानी कि 3 का स्क्वायर किया अपॉन 5 बराबर 9/5, यानी कि 4 शेष बचा, ये आपका आंसर हो गया। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत शॉर्ट ट्रिक है, इससे शॉर्ट ट्रिक कहीं नहीं मिलेगी। अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी संख्या को 114 से भाग देने पर 21 प्राप्त होता है। यदि उस संख्या को 19 से भाग दिया जाता है तो शेष पर रिमाइंडर क्या रहेगा। आपको माइंड में क्लिक करना चाहिए, माइंड में क्लिक हो जाएगा क्या आंसर होगा इसका। 21 में 19 का भाग देंगे तो क्या होगा, आपको पता है शेष पर 2 बचेगा, तो 21 में 19 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा 2 शेष बचेगा। ये माइंड में क्लिक अपने आप क्लिक हो गया, हाँ 19 से 19 का भाग 21 में देंगे तो कितना शेष बचेगा 2 शेष बचेगा। ये आपका सेकंड ऑप्शन मैच कर रहा है, ये आपका आंसर हो गया। उम्मीद है आप सारे क्वेश्चन एक तरफ के आप कर लोगे। एसएससी में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछा जाता है, एसएससी 10+2 में जरूर क्वेश्चन पूछा जाता है, एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। ये आपके सामने फोर्थ क्वेश्चन सेम वही पैटर्न है, एक ही तरीके से करना है। अब क्या कह रहा है, किसी संख्या को 2 से 21 से भाग देने पर शेषफल 64 प्राप्त होता है। उस संख्या को 13 से भाग देने पर शेषफल क्या, रिमाइंडर क्या बचेगा। वही करना है, वही ट्रिक है। क्या करना है, 64 प्राप्त होता है, करना क्या है 13 से भाग देंगे तो 13 चौक 52,
13 चौक 52 हो गए। तो 13 चौक 52, 13 से डिवाइड करेंगे, क्या आ गया 13 चौक 52, ये हो गया 12। तो ये आपका क्या आ गया शेष, रिमाइंडर बचा ये रिमाइंडर। तो क्या आ गया 12 शेष। कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, ये आपका आंसर है। कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, फोर्थ। ठीक, कुछ नहीं, एक ही पैटर्न के सारे क्वेश्चन है। मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए कहीं भी। इस कहीं ना कहीं क्वेश्चन पूछा जाता है, टेट फैट टेट यूपी टेट सुपर टेट, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये नंबर सिस्टम का। कहीं ना कहीं से ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, कहीं ना कहीं किसी किसी एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। आगे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन। हाँ, फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि संख्या को 192 से भाग देने पर शेष पर रिमाइंडर 54 मिलता है, उसी संख्या को 16 से भाग देने पर शेष पर क्या मिलेगा। तो वही रूल फॉलो करना है, वही ट्रिक फॉलो करनी है। 54 डिवाइड बाई 16 कितना हो गया, 16 3 48। तो कितना हो गया, 16 से भाग देंगे, 16 3 48, 48 कितना आया, ये आ गया 14 में से 8 गया 6 रिमाइंडर, तो कितना 6 रिमाइंडर, ये हो गया, ये आपका आंसर। ये आपका आंसर हो गया। उम्मीद है इस तरह के सारे क्वेश्चन आप कर लोगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। मेरी ट्रिक अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू, धन्यवाद।